वेलकम टू आरोग्यम। मौसम के परिवर्तन के कारण या किसी एलर्जी के कारण सर्दी जुकाम तो हो ही जाती है। तो आज हम जान लेते हैं कि सर्दी जुकाम या खांसी जुकाम को हम कैसे ठीक कर सकते हैं। चूंकि खांसी बैक्टीरियल या ठंड के कारण हो जाती है, साथ ही गले में दर्द और फ्लू जैसी दिक्कत होना भी आम बात है। आज हम आपको कुछ ऐसे नुस्खे बता रहे हैं जो कि इस समस्या से आपको निजात दिलाएंगे। अगर खांसी के साथ आपको बलगम भी आता है तो आधा चम्मच काली मिर्च को देसी घी के साथ मिलाकर खाइए। इससे आपको डेफिनेटली आराम मिलेगा। दूसरे उपाय में अनार के जूस में भी थोड़ा सा अदरक और पीपली पाउडर डालने से खांसी में आराम मिलता है। इसके अलावा एक अन्य उपाय में लहसुन को घी में भून लीजिए और गरम गरम ही खा लीजिए। ये आपको स्वाद में खराब लग सकता है, लेकिन स्वास्थ्य की दृष्टि से ये एकदम शानदार उपाय है। अदरक को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लीजिए और उसमें नमक मिला लीजिए। इसके बाद उसको जब भी आपको खांसी आए आप खा लीजिए। इसके रस से आपका गला खुल जाएगा और नमक से आपके गले के सारे कीटाणु मर जाएंगे। आपको खांसी में आराम होगा। एक अन्य उपाय में अलसी के बीज को मोटा होने तक आप उबाल लीजिए। उसमें नींबू का रस और शहद भी मिला लीजिए और इसके बाद उस अलसी के बीज का आप सेवन कीजिए। इससे आपकी जुकाम और खांसी दोनों में आराम मिलेगा। आप ये भी कर सकते हैं कि अदरक के रस में तुलसी और शहद मिलाकर चाट लीजिए। ब्रांडी ब्रांडी तो पहले ही शरीर गर्म करने के लिए जानी जाती है। इसके साथ शहद मिक्स करने से आपको काफ़ी असर मिलेगा। रात्रि को सोते समय आप हल्दी वाला दूध भी पी लीजिए। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंक्शनल गुण होते हैं जो कि हमारे इन्फेक्शन से लड़ती है। इसमें एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज भी होती है जो कि सर्दी जुकाम के लक्षणों में हमें आराम पहुंचाती है। एक अन्य बेहतरीन उपाय है कि एक सूखा हुआ आंवला ले लीजिए, साथ में थोड़ी सी मुलेठी भी ले लीजिए और इन दोनों को अलग अलग बारीक करके चूरन बना लीजिए। फिर जब भी आपको खांसी आए दोनों को मिला करके रख करके आप एक एक चम्मच दिन में 2 बार खाली पेट सुबह शाम मिलाकर अगर खाएंगे तो आपके छाती में जमा हुआ बलगम साफ हो जाएगा और आपकी खांसी में बहुत ज़्यादा आराम आएगा। इस चूरन का सेवन करने से श्वास नली में हो रही सूजन में भी आपको आराम मिलेगा। और अधिक जानकारी प्राप्त करने के लिए मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने प्रियजनों को वीडियो शेयर करना ना भूलिए। नमस्कार।